अरे रे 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 यार, ये बस वाला लोग से बहुत परेशान आदमी, कैसे घुसता है कहीं भी। यहाँ अकेलों के चक्कर में रहेगा ना आदमी, बिना मतलब का गलती का एक्सीडेंट होगा। वो देखा ना कि वो इस लाइन पे है, बस वाली इस लाइन पे था, तब इसने इधर से ओवरटेक किया, लेकिन वो बिना ब्लिंकर के डायरेक्ट गाड़ी इधर कर देता है यार। और बस का कंडक्टर हाथ दिखा रहा है इसे साइड से, हाईवे पे हाथ चलेगा कहीं? बेवकूफ़ है यार सब, मन का राजा है सब।